जी दोस्तों, ये वाइट परिंदों में से बनी हुई एक मादी है जी मेरे पास। बिल्कुल ज़ेर दुमी और लंबे चेहरे वाली मादी है माशाल्लाह से। तकरीबन होगी जी ये 5 एक महीने की होगी। ठीक है जी, वाइट नोक नलियों की है क्योंकि ये वाइट में से ही बना हुआ ये परिंदा है जी। और ये मेरे घर की मादी है। ये वाइट में से बनी हुई थी तो ये एक पीस हमारे पास ऐसा निकला है। आप चेक करें माशाल्लाह से, क्वालिटियाँ आप चेक करें, बिल्कुल ज़ेर दुनिया। अगर ये पट्ठा होता तो क्या ही बात होती इसकी, लेकिन अभी क्योंकि ये मादी है, मैंने कहा चलें आप दोस्तों के साथ ये भी शेयर कर लेते हैं। वैसे मेरे पास परिंदे कलर वाले जो हैं वो बहुत कम होते हैं, लेकिन ये एक वाइट में से बना हुआ। मैंने बच्चे निकलवाए थे, बाकी सारे वाइट थे, सिर्फ ये एक बच्चा ऐसा निकला था। तो मैंने कहा चलें, है बड़ी खूबसूरत तरीन मादी, कलर में भी अच्छी है, क्वालिटियों में भी अच्छी है।